नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश मौर्य और आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आजकल ठंड बहुत पड़ रही है और सूखी खांसी ड्राई कफ के मरीज बढ़ते जा रहे हैं। भारत के 3 बेस्ट सिरप के बारे में बताऊंगा। पहला है ग्रीलिंगटस एल, दूसरा रेसवास, तीसरा टोरेक्स। पहला ग्रीलिंगटस एल जो सबसे पहले ब्रेन को सप्रेस करता है। फेफड़ों पर कफ के रिसेप्टर को कंट्रोल करके पहले दिन से ही रिजल्ट दिखाता है। 2 साल के ऊपर के बच्चों में सेफ है और दे सकते हैं। इसमें ड्राउसनेस नहीं होती है। दूसरा है रेसवास, डॉक्टर रेड्डी कंपनी का। इसमें क्लोरफेनामाइन मिलेट होता है जो एंटी एलर्जी में काम आता है, जो सिस्टमिक एलर्जी को सप्रेस करती है। और ये कफ सप्रेसेंट होता है जो ब्रेन को सप्रेस करता है और इसमें ड्राउसनेस होती है। टोरेक्स नंबर 3 पे टोरेक्स। यह ड्राई कफ, सूखी खांसी, सिगरेट, बीड़ी पीने वाले को जो खांसी बहुत ज़्यादा आती है उसमें दिया जाता है। वूपिंग कफ, काली खांसी में दिया जाता है। क्रोनिक कफ, लंबे समय की खांसी और पोस्ट सर्जिकल कफ में सबसे ज़्यादा आरामदायक है। जय हिंद दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल